आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप यूज़ करते हैं MI, रेडमी या फिर Xiaomi का कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में प्रॉब्लम आती है साउंड से रिलेटेड या फिर ऑडियो से रिलेटेड, यानी कि आपके फ़ोन का साउंड यहाँ पर वर्क नहीं करता है, तो आप ये साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं अपने रेडमी मोबाइल में, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में ओपन करना है सबसे पहले सेटिंग्स को। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको चेक करना है अगर आपके फ़ोन का वॉल्यूम यहाँ से लो रहता है तो यहाँ पर आप अपना कॉल, अलार्म और मीडिया वॉल्यूम इस टाइप से यहाँ पर आगे करके इसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो ये चेक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन बार को ओपन करना है और यहाँ पर आपको चेक करना है अगर आपका यहाँ पर म्यूट ऑन या फिर इनेबल रहता है तो आप इसे ऑफ कर दीजिए। उसके बाद अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आइए। ऊपर आपको मिलेगा अबाउट फ़ोन का एक ऑप्शन, अबाउट फ़ोन पर क्लिक करिए। फिर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर सिस्टम अपडेट का, इस पर क्लिक करिए। और यहाँ पर अगर आपको शो होता है कोई न्यू अपडेट तो आप अपने फ़ोन को अपडेट करिए। यहाँ पर हमारा फ़ोन ऑलरेडी अपडेट है, तो अगर आपका फ़ोन ऑलरेडी अपडेट होगा तो इस टाइप से आपको शो करा देगा नो अपडेट्स अवेलेबल। उसके बाद बैक आ जाइए। यहाँ पर आपको थर्ड स्टेप फॉलो करना है। आपको लेना है एक ईयरफोन यानी कि लीड और उसको यहाँ पर आप अपने ईयरफोन जैक में लगाइए। उसके बाद आपको उसे झटके से निकालना है। 3-4 बार आपको ये प्रोसेस करना है। उसके बाद आपको चेक करना है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक ना हो, यानी कि आपके फ़ोन में हो सकता है हार्डवेयर प्रॉब्लम, यानी कि हो सकता है आपको अपने फ़ोन को रिपेयर कराना पड़े, तो वो आप अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर से जाकर रिपेयर करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।